तो दोस्तों आज हमारे पास आया है जी HCL का डेस्कटॉप स्पीकर जो कि कंप्यूटर के साथ कनेक्ट होते हैं। इस पे लिखा हुआ है जी HCL मल्टीमीडिया स्पीकर सिस्टम और इसमें सीरियल नंबर है। ये 2009 का मॉडल है, 2007, 8, 9 लिखा हुआ है इस पर, तो ये काफ़ी पुराना हो गया। तो ये वर्क नहीं कर रहा है, तो सबसे पहले इसको खोलते हैं और टेस्ट करते हैं इसमें क्या दिक्कत है। तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो दोस्तों। तो दोस्तों मेरा नाम है ओम प्रकाश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल OPL इलेक्ट्रॉनिक्स। तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो। सबसे पहले हम इसको टेस्ट कर लेते हैं दोस्तों, इसकी कंडीशन क्या है। ये मेन पावर वाला प्लग है इसका, ये इसकी इनपुट है। तो सबसे पहले इसको ऑन करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों पावर आ गई है। ये इसका वॉल्यूम कंट्रोल है, ये इसका पावर ऑन ऑफ स्विच है। ओके सेट में यदि हम यहाँ टच करेंगे तो थोड़ी सी हमें ऑडियो की नॉइज़ सुनाई देगी। तो इसमें कोई नॉइज़ नहीं आ रही है दोस्तों, देखिए। तो सबसे पहले हम इसको ओपन कर लेते हैं। मेन यूनिट ये है, ये इसका सैटेलाइट है। तो सबसे पहले मेन यूनिट को हम खोल लेते हैं। देखिए दोस्तों हमारा ये मेन यूनिट ओपन हो गया है। तो इसको हम चेक करते हैं एक बार। तो सबसे पहले हम इसकी ऑडियो चेक कर लेते हैं। ऑडियो आ रही है इसके वॉल्यूम पे, वॉल्यूम इसका ये है। तो इसको बोर्ड को खोल लेते हैं पहले। दोस्तों घबराने की बात नहीं है, क्योंकि इसमें ट्रांसफार्मर लगा हुआ है। तो यहाँ से 5 या 5 वोल्ट या 10, 15 वोल्ट या 12 वोल्ट तक इसमें आती है इस IC पे। देखिए IC पे तो ऑडियो आ रही है, एक स्पीकर में तो आ ही रही है। खैर तो दोस्तों सबसे पहले हम इसकी ऑडियो चेक कर लेते हैं। ऑडियो इसकी वॉल्यूम पे देखेंगे। एक स्पीकर में आ गई, ये दूसरे स्पीकर में नहीं आ रही है, स्पीकर में नहीं आ रही है। और यहाँ से यहाँ इस पिन पे देख लेते हैं, इस पिन पे भी नहीं आ रही ऑडियो दोस्तों। तो सबसे पहले हम इस वायर को चेक कर लेते हैं। ये वायर ये है लेफ़्ट स्पीकर, राइट स्पीकर, ये ग्राउंड, ये तीनों तारें आ रही हैं, ग्राउंड, लेफ़्ट और राइट। तो पहले इस वायर को चेक करेंगे दोस्तों। इसके लिए हम ले लेते हैं अपना मल्टीमीटर। ये मल्टीमीटर की तरफ नज़र रखेंगे दोस्तों, मल्टीमीटर की तरफ नज़र रखेंगे दोस्तों। और ये इसको ले लेता हूँ मैं थोड़ा सा नीचे कैमरे को, इसको कंटिन्यूटी रेंज में रख लेंगे। बीप चेक करेंगे पहले, ये बीप आ गई। देखिए दोस्तों ये ग्राउंड, पहले ग्राउंड चेक करेंगे। ग्राउंड से ग्राउंड, ये ग्राउंड है। यहाँ पे देखेंगे दोस्तों ये ग्राउंड, देखिए ये ग्राउंड आ गया, मतलब बजर आ रही है, वायर ठीक है। ये राइट स्पीकर, ये राइट बज रही है, ये स्टार्टिंग वाली लेफ़्ट स्पीकर। तो दोस्तों हमारी वायर ठीक है, इसका मतलब ये वॉल्यूम हमारा ख़राब है। देखिए यहाँ ऑडियो आ रही है, यहाँ पर ऑडियो आ रही है। और ये दूसरा स्पीकर जो है ना, ये वाला, इसमें कोई ऑडियो नहीं आ रही है। तो सबसे पहले हम इस वाले स्पीकर को चेक करेंगे। ये स्पीकर की तार जो है दोस्तों ये है, यहाँ से घूमती हुई आ रही है। ये ऑक्स की वायर हो गई, ये दूसरे स्पीकर की तार है दोस्तों, ये दूसरे स्पीकर की तार है। तो इस पर कंटिन्यूटी आनी चाहिए दोस्तों, क्योंकि आपको पता है स्पीकर के अंदर एक कॉइल होती है, उससे एक सिरा और ये दूसरा सिरा निकल के यहाँ पर आ रहे होंगे दोनों। तो यहाँ देखते हैं कंटिन्यूटी आ रही है नहीं आ रही। मीटर की तरफ नज़र रखेंगे दोस्तों, ये कंटिन्यूटी नहीं आ रही है, बहुत हाई रेंज बता रहा है। तो हमारी तार भी ख़राब हो सकती है और स्पीकर भी ख़राब हो सकता है। अभी इसको हम साइड करते हैं, क्योंकि इसका वॉल्यूम ख़राब है। वॉल्यूम हम बदलेंगे इसका, और उससे पहले ये स्पीकर खोल के चेक कर लेते हैं स्पीकर ख़राब है या वायर ख़राब है। तो अब इसको हम ओपन कर लेते हैं क्विकली, फटाफट फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं वीडियो को। देखिए दोस्तों हमारा ये स्पीकर ओपन हो चुका है, स्पीकर खोल चुके हैं हम। अब इसकी कंटिन्यूटी चेक करेंगे स्पीकर पे। जैसे कि स्पीकर पे आप देख रहे हैं, आप देखिए ध्यान से देखिएगा, स्पीकर पे लिखा हुआ है, कुछ रीडिंग लिखी हुई आ रही है। इस पर रीडिंग लिखी हुई है 4 ओम 3 वाट। तो इसकी कंटिन्यूटी आएगी 4 ओम के लगभग। तो मीटर को हम रखेंगे बीप रेंज में। तो देखिए दोस्तों कंटिन्यूटी आ रही है हमारी 4 ओम के लगभग। तो स्पीकर हमारा ठीक है, इसका मतलब ये हमारी वायर ख़राब है। अब वायर में भी क्या ख़राब है, वायर ख़राब है या बीच में से कहीं से जॉइंट ख़राब है, तो ज़्यादातर स्टार्टिंग और एंड से ख़राब होती है। तो हमारी जो है वायर यहाँ से ख़राब होने के चांस ज़्यादा लग रहे हैं इस जगह से। तो हम पहले क्या करते हैं, ये थोड़ा सा टुकड़ा इस वायर का हम काट लेते हैं दोस्तों। ये देखिए इसको पहले हम खोल लेते हैं एक बार, क्योंकि यहाँ ये कसा हुआ है, तो उसकी वजह से हो सकता है कई बार मुड़ मुड़ के ये तार ख़राब हो जाती है। दोस्तों मैं इतने अच्छे पॉइंट बता रहा हूँ आपको। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए
और मेरी वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ साथ जो बेल की घंटी है उसको क्लिक कर दीजिए ऑल पर। तो दोस्तों इसकी तार को हम थोड़ा सा काट लेते हैं पहले, यहाँ से इतना हिस्सा हम काट लेते हैं और इसको हम चेक करेंगे दोबारा कि हमारी कंटिन्यूटी आ रही है या नहीं आ रही है। दोस्तों ये एक तरीके का वायर कटर है, इससे आप वायर की स्लीव को छील सकते हैं, उतार सकते हैं आराम से। देखिए इसको इसमें लगाएंगे वायर को। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप नॉर्मली देखिए ऐसे घुमा देंगे पकड़ के, तो ये ऊपर का किनारा इसका हट जाएगा। ये देखिए, और इसको ऐसे आप आराम से, देखो तार बिल्कुल गली हुई है दोस्तों। एक बार दोबारा चेक करते हैं, दूसरे कटर से काटते हैं। तो दोस्तों इसकी तार को हमने काट दिया, अब हम इस तार को छीलेंगे। तो इसको थोड़ा आयरन की सहायता से छील लेते हैं, क्योंकि तार थोड़ी पुरानी हो गई है ना, तो थोड़ी हार्ड हो गई है दोस्तों, इसलिए आयरन से गर्म करके इसको छील के हम तब उतारेंगे। तार छिल गई है, लोगों देखते हैं दोस्तों इसकी कंटिन्यूटी आ रही है या नहीं आ रही है। दोस्तों कंटिन्यूटी आ गई है, इसका मतलब हमारी तार ठीक है। वो जो थोड़ा सा हिस्सा था वही ख़राब था, तो इस तार को हम आगे अब जॉइंट कर देंगे उसी जगह। इसको अच्छी प्रॉपर तरीके से छील लेते हैं और फिर इसको हम जॉइंट कर देते हैं। दोस्तों इन दोनों पॉइंटों को हम सोल्डर कर देंगे पहले, ताकि हमारी तारें इधर उधर बिखरती हुई नज़र ना आए। ये आयरन पे हम थोड़ा सा सोल्डर लगा लेते हैं दोस्तों। अब ये पुरानी तार को हम हटा देते हैं दोस्तों। इसको सेट को ऑफ कर लिया मैंने और ये पुरानी तार को हम हटा रहे हैं। इस तार को इस बोर्ड के अंदर लगा देते हैं दोस्तों। स्पीकर वाला नेगेटिव पॉइंट लगा दिया, और ये लगेगा स्पीकर वाला पॉजिटिव पॉइंट। अब हम इसका जो कि जैसा कि दोबारा चेक करेंगे एक बार दूसरे स्पीकर में ऑडियो आई है या नहीं आई है। तो इसको ऑन करते हैं, इसको ऑन किया। ये तार तो खैर हमारी ठीक है, वॉल्यूम पे से खराबी है, तो वॉल्यूम को दोबारा चेक करेंगे। ये एक स्पीकर में आ गई ऑडियो दोस्तों, ये दूसरे स्पीकर में भी आ गई। ठीक है दोस्तों, दोनों स्पीकरों में ऑडियो आ गई है। इस वॉल्यूम को चेंज करते हैं दोस्तों। देखिए वॉल्यूम यहाँ पर हमारी ऑडियो नहीं आ रही है। जब हम वॉल्यूम चेंज कर देंगे तो इन पिनों पर और यहाँ से ये आ जाएगी ऑडियो, और उसके बाद आ जाएगी इन पॉइंट्स पर। तो इसका वॉल्यूम हम चेंज करते हैं। सबसे पहले सेट को बंद करते हैं और इस वॉल्यूम को निकालते हैं डिसोल्डरिंग वायर की सहायता से। या तो दोस्तों आप डिसोल्डरिंग वायर का यूज़ कर सकते हैं, या आयरन से डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं वॉल्यूम। उसके लिए थोड़ी सी हाथों की मेहनत करनी पड़ेगी। पहले मैं आपको 2 पॉइंट डिसोल्डर करके दिखाऊंगा, फिर हाथ की सहायता से इसको वॉल्यूम को मैं निकाल दूंगा। देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, हम डिसोल्डरिंग वायर लेंगे और ऐसे रखेंगे ना। देखिए सारा सोल्डर जो है एब्जॉर्ब होकर इस वायर के अंदर आ जाएगा। ये देखिए इस तरह सारा सोल्डर एब्जॉर्ब हो रहा है। देखिए आप ध्यान से देखिए। यदि आपके पास डिसोल्डरिंग वायर नहीं है तो आप क्या करेंगे फिर, ये दूसरा पॉइंट है। सबसे पहले वॉल्यूम को पकड़ेंगे हाथ की सहायता से हल्का सा बाहर की तरफ धकेलते हुए, और ये सोल्डर हमने हटा दिया। और फिर इन सभी पिनों के ऊपर आयरन को ऐसे टच करेंगे और वॉल्यूम आ गया बाहर। देखिए दोस्तों बहुत ही आसान था तरीका। अब इसको सोल्डर को हम साफ़ कर लेंगे। हमारे पाँचों, ये देखिए दोस्तों 5 पिन का वॉल्यूम है, तो मैं एक वॉल्यूम लेकर आता हूँ अभी। तो दोस्तों मैं एक वॉल्यूम ले आया हूँ 5 पिन का। इसकी नॉब ब्लैक है, इसकी वाइट है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब हम इस वॉल्यूम को इसके अंदर फिट करेंगे। ये 5 पिन का है और ये भी 5 पिन का है दोस्तों। देखिए दोस्तों फिटिंग बिल्कुल एक्यूरेट आई है। अब हम इसकी सोल्डरिंग करते हैं। उससे पहले हम इसके ऊपर लगा देते हैं थोड़ी सी फ्लक्स पेस्ट। ये फ्लक्स इसके अंदर थोड़ी सी लगा देंगे दोस्तों, ताकि हमारा सोल्डरिंग अच्छे से हो जाए।
तो दोस्तों वॉल्यूम हमने लगा लिया, अब हम इसकी चेक करते हैं ऑडियो। पहले एक स्पीकर पे देखिए, इस पर ऑडियो आ गई, फिर देखिए दोनों स्पीकरों पे ऑडियो आ चुकी है दोस्तों। और अब चेक करेंगे इस पिन पे, देखिए यहाँ भी आ गई और यहाँ भी आ गई, और ये अर्थिंग, ठीक है दोस्तों। तो मैं इसमें आपको अब हम करते हैं इसको फिट, फिर मैं आपको फाइनली इसको टेस्ट करके दिखाऊंगा। सबसे पहले दोस्तों इस पॉइंट को हम टाइट करेंगे दोबारा, जैसे जैसे हमने खोला था उसका रिवर्स चलेंगे अब बिल्कुल, ठीक है दोस्तों। सबसे पहले इस पॉइंट को कस देते हैं। ये लंबा पेचकस मैंने इसलिए लिया है दोस्तों ताकि आपको पेच भी कसता हुआ दिखाई दे। अब इसको करते हैं यहाँ से बंद। ये इसका वॉल्यूम हो गया दोस्तों, ये इसका ऑन ऑफ हो गया। तो दोस्तों फाइनली हमारा स्पीकर ठीक हो चुका है। मैं आपको बीच बीच में गाना रोक रोक के सुनाऊंगा ताकि कॉपीराइट का कोई इशू ना आए। देखिए सुनेंगे आप गाना, देखिए ठीक है ना। देखिए दोस्तों, तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स में बताएं, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तभी मेरे को मोटिवेशन मिलेगा और मैं इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियो बनाऊंगा। धन्यवाद।